तो आज सुबह सुबह टूनटूनी पे उठा। या फिर पता नहीं क्यों उसके पीछे से सीधा ब्लैक लमड़ा ने उसको देख लिया। अच्छा, फिर इससे सीधा डॉग ने सीधा ब्लैक लमड़ा को देखा। समझ गया। फिर पता नहीं क्यों लमड़ा टूनटूनी पे को खाएगा। ठीक है। तो इसीलिए डॉग ने सीधा टूनटूनी पे को बसाएगा। तो इसीलिए या तो डस्टबिन के अंदर हाथ घुसा दिए तो सीधा मिलके सीधा टाइगर। समझ गया। तो साला दोनों मिलके सीधा एक हाई रोड के पास चला गया। आजा आजा आजा। फिर दो लोग आके सीधा डस्टबिन को उठा लिया। तो उठा के सीधे गाड़ी में सीधे डाल दिया। उसके बाद दोनों का दोस्ती हो गया। तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो।